Introducing the one and only white sauce sizzler. ये डिश में डाला जाता है फ्रेंच फ्राइज, व्हाइट सॉस और अनोखे वेजिटेबल्स जो कि एक्सोटिक और एरोमेटिक है, जिनकी खुशबू आपको ये खाने का इंतजार करने पर मजबूर कर देती है। जैतून रेस्टोरेंट आपको पेश करते हैं द व्हाइट सॉस सिज़लर। आँखों में डूब जाने को हम बेकरार बैठे हैं।